Hi everyone, welcome to NextSkills live program session. This is Bushra Khan and I'm sure you guys are ready to know something more interesting this time. Yes, today's topic is all about Green HRM. Today we are going to discuss everything that is related to human resource management, and I'm sure you guys would love to know and hear about this. So today we have Haroon Akhtar as a guest speaker with us. He has his expertise in HR department and he's currently leading the HR department of OCI Roach Group, which is an IT company in IT industry. So, hi, how are you, Haroon? Hey, Bushra, thank you very much for inviting me to today's session. So, quite enthusiastic and I'm ready to share what actually we will pick up as a topic. So yes, Haroon, since you are currently leading the HR hat of a very well-renowned IT industry, which is known as OCI Roach Group of Companies. So let us know everything about, since our topic is Green HRM. So what is Green HRM, everything about it. But before that, I would like you to just introduce yourself to us. Okay, sure. So to my live audience, thank you. This is Haroon Akhtar again. I am an HR professional from IIT. Having 14 plus years of experience in IT industry in diversified fields. I'm a computer science graduate from the JIT standpoint. And yes, my JD helped me a lot to build my understanding regarding the type of career in which I am working, right? So the HR side, right now, even before that, my expertise are in actually human resource management, public relations, employee engagement, employee relations, negotiations, right? So these are the areas within the HR in which I have core expertise. So right now I'm working as a Chief Happiness Officer for the OZ and OZ Group, OZI and OZ Group. So I'm leading it as an HR division of both groups. The reason I chose today's topic, Bushra, is because green, as you see the pollution perspective, as you see the hygienic stuff getting involved in the environmental side. So talking about, like, I associated with a quite high-tech industry, right? So being associated with a high-tech industry, it is important to understand the value of the organic and the natural stuff, because being human being, we are quite much tilted towards the organic, right? So this is why topic I chose the topic, jisme hum technology ki linkage or dependency on the environmental and the eco-friendly factors, jo ki not only being a tech person, hume pata hona chahiye, hume unko practice karna chahiye, or being an IT organization, hume unko excel karna chahiye as part of our organization, right? So kyunki HR is my area, so I just want to typically put the green HRM ideology. It's actually an ideology. So I pick it to brief our people in a very, very layman language ke basics kya hai, kaun se basic factor hai jo hame is context mein take kar rahe hain, kaun se basic factor hai jinki base pe this whole ideology builds. To aaj ke session mein hum discuss kar rahe honge. So you know, green HRM, human resource management, iska aaj kal bahut trend. Everyone is, you know, trying his or her best to step into this HR world. So I want to know, what is it all about? We will start from scratch, that yeah, sure. Audience ko thoda idea ho ki HR and kya. So then in general HRM, there are five typical areas, like operational, you can say the five abstract areas in which HR is actually been divided, starting from staffing, then employee development, then performance management, then the retention and training and development. So in such areas, when you can add the green factor, so green factor can be added. Green HRM ki jo pura life cycle hai, wo again started from the green recruiting, then it moved to the green learning and development, it moved to the green performance management, then it comes to the green health and safety measures, right? And then eventually to the green leadership training and all that. So these particular areas are which are your green HRM life cycle. Mein aate. Achha, isko main bada, basically explain karta hu, ek IT company mein, primarily as an organization, mein, achhi, high-tech organization mein, we generally have to use papers to deal with
any resume, to deal with any details, to deal with any raw structure आपने शो करना किसी काम का. हम पेपर वी आर यूज टू ऑफ हैविंग सो मच पेपर ओरिएंटेड कल्चर. ठीक है. अच्छा, इसी तरह से वही हम जर्नी देते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा वेस्ट जो है ना वो प्रोड्यूस हो रहा होता है प्लास्टिक के फॉर्म में, पेपर की फॉर्म में, इवन रॉ वुड की फॉर्म में, सो मेनी अदर फॉर्म्स. तो जो ग्रीन आइडियोलॉजी है दैट इज एक्चुअली अबाउट adding the awareness about the environmental factors, those hazards जो इन सारी चीज़ों की वजह से impact करते हैं आपके environment को, organicness of the environment को. अच्छा, इसमें sustainability a word very important is sustainability. Sustainability ये होता है कि आपने whatever practice you gonna follow वो कितने long standing impact तक वो prolong करते हैं. ठीक है. तो आपने अगर लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर प्रैक्टिस एनवायरमेंटेशन कि आपने पेपरलेस एनवायरमेंट को फॉलो करना है. पेपरलेस एनवायरमेंट का क्या मतलब है कि आपके पास कहीं उसके सी वी आए हैं वो आपके लैपटॉप पे आए, एक सी ईमेल आई डी पे आ गए आपके लैपटॉप पे है, एक ईमेल आई डी की मतलब ग्रुप में ईमेल पे आ गए. नाउ यू हैव दो सीरीज. कोशिश करें कि जितना कम उनका प्रिंट आउट करना पड़े. यू कैन यूज दैट डिजिटल फॉर्मेट. आपने अगर इंटरव्यू करना करना है तो यू कैन शेयर द ईमेल टू द फाइव और टेन जस्ट यू इन सॉफ्ट कॉपी. तो आप उससे क्या क्या पेपर का कम यूटिलाइज कर रहे होंगे. एनर्जी वेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. अगर एक ऑफिस में 5-10 आपके पास रूम्स है, यू हैव मल्टीपल ऑफिस इन द सेम बिल्डिंग फॉर एग्जाम्पल, जनरली हम ख्याल नहीं करते हैं. हम एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हैं, दूसरे ऑफिस से तीसरी जगह मूव कर रहे हैं, एक जगह पर मीटिंग हो रही है, कॉमन एरिया में बैठे हैं, आउट के अपने ऑफिस में आ गए. वी नेवर थिंक ऑफ स्विचिंग ऑफ द लाइट्स, वी नेवर थिंक ऑफ पुटिंग द शेड्स डाउन, राइट. तो ये छोटी छोटी प्रैक्टिस हैं जो कि आपको वेस्ट मैनेजमेंट में फ्रॉम एनर्जी वेस्ट मैनेजमेंट स्टैंड पॉइंट आपको हेल्प यू कैन कंट्रीब्यूट टू टेक केयर ऑफ दोस थिंग्स. ठीक है. अच्छा, अगर मैं बेसिक बात करूँ कि आपने ग्रीन रिक्रूटिंग, हाउ इज ग्रीन, राइट. When you are hiring somebody, ठीक है, तो आपको ये practices में कि you have to gauge it out, आपकी जो evaluation का recruiting process है उसका ही part होना चाहिए कि आप लोगों को कैसे गेज कर रहे हैं कि उनको क्या are they aware about these practices? Exactly, are they aware कि एक environment का part बन के जब हम एक से ज़्यादा लोग एक as a family और as a team काम कर रहे हैं तो आपने किस तरह से उस उधर ये ग्रीन प्रैक्टिस को टेक केयर करना है, आपने हेल्थ हैजर्स को किस तरह से टेक केयर करना है. जस्ट लाइक जैसे हम आमतौर पर कहते हैं कि जूठा गिलास है तो आपने दूसरे बंदे ने पानी नहीं पीना. तो इस अपने बेसिक प्रैक्टिस, राइट. और अगेन इट कंट्रीब्यूट टूवर्ड द हेल्थ हैजर्स साइड. तो इस तरह की जो प्रैक्टिस हैं उनको आपने टेक केयर कैसे करना है. ठीक है. तो ग्रीन एच आर एम में टिपिकली दैट्स द बेसिक what does green nature and means, and these are the components which defines the whole green nature life cycle. तो मुझे आप ये बताएं कि green HRM में, for example, if there's anyone you are interviewing some person for this position, so how do you gauge that person के if he is following all those things or categories or everything that is coming under this green practices. अच्छा, इसमें मैं थोड़ा सा आपको इसको सिंप्लीफाई भी करता हूँ साथ साथ. ये इज अ वेरी न्यू कॉन्सेप्ट एंड अनोइंगली जो बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है मेजर केसेस में अनोइंगली दे आर इनटू दिस गो ग्रीन कैंपेन्स एंड सम आर रियली गुड ब्रांड्स विच आर एक्चुअली फॉलोइंग इट नोइंगली एज अ पार्ट ऑफ द कल्चर. ठीक है. ये कल्चर वैल्यूज में है कि वी हैव टू बी ग्रीन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ पेपर मैनेजमेंट, इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ वेस्ट मैनेजमेंट में होगा. ठीक. अच्छा, इसमें आप देखें सिंप्लीफाई ऐसे है, देयर टू पार्ट्स एच आर एम, राइट. आप जब अपना कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट का एक ऑर्गेनाइजेशन का जो भी एनवायरमेंटल एजेंडा है कुछ ना कुछ आपने प्रैक्टिस डिफाइन किए होंगे ना अपने कल्चर में कि आपने एनवायरमेंट को टेक केयर कैसे करना है, आपने रिसाइकलिंग प्रोडक्ट्स को क्या आपने प्रिफर करना है या नहीं करना है बी पार्ट ऑफ योर एनवायरमेंट, क्या आपने सस्टेनेबिलिटी ऑफ डिफरेंट जो रीयूजेबल आइटम है उनको कैसे टेकअप करना है. तो आप इन चीज़ों को क्लब करेंगे जब एच आर की प्रैक्टिस से जो नॉर्मल एच आर की प्रैक्टिस है तो इट एक्चुअली टर्न आउट इज़ अ ग्रीन एच आर फर्स्ट थिंग, राइट. सेकेंडली रिगार्डिंग क्या हम इवेल्यूएट कैसे करते हैं. देखिए वेरी वेरी सिंपल, क्योंकि अभी इसमें मैंने बड़ा लेमन कॉन्टेक्स्ट में एक्सप्लेन किया कि आपने अवेयरनेस अबाउट द वेस्ट मैनेजमेंट, अवेयरनेस अबाउट हाउ टू बी इको फ्रेंडली, राइट,
awareness about the sustainability in digital world, typically without obviously using paper and the hardware stuff. So ये चीजों को अगर मतलब ये बड़ा basic way out है. You can see it out. People are now email management में कितना अच्छा. Somebody is really good in email management. So एक implicit standpoint है कि वो paper usage से खुद को कुतार रहा है ना. So you are more in that side. So ये message है. There is one more question. For example, जो लोग already इस HR industry में हैं. अभी ग्रीन HRM जो है इसका एक नया टर्म यूजली आइडेंटिफाई हुआ है, अभी एग्जिस्ट करना शुरू हो रहा है, इसका इंप्रेशन जो है मार्केट में आना शुरू हो रहा है. लेकिन जो ऑलरेडी है और जिन्होंने इस चीज़ की ट्रेनिंग नहीं ली या जिनको इसके बारे में नो हाउ नहीं है और वो HR की इंडस्ट्री में ऑलरेडी काम कर रहे हैं, उनके लिए कोई आपने सोचा हुआ है कि कोई हमारी ट्रेनिंग क्लासेस होने चाहिए या कोई सेशंस हो या कोई ऐसी चीज़ें हो जिसमें उनको बताया जाए इस बारे में? Yes, exactly. So I typically, from the next platform standpoint, I must add this thing that we are already ahead, because as far as I know about the next skill initiatives, so they already lead on those points. So yes, they already have such programs, and they were launched a couple of programs under my guidance as well from a mentorship standpoint. Typically for those people who basics pick करना चाहते हैं कि green nature है क्या. Secondly वो जो industry में हैं and they want to actually refresh their knowledge base how to connect the green factor in their HRM practices. So इस context में which HR will be quite soon coming up with those programs. And then yes, ये training की जरूरत होती है. लेकिन training interpret is something जो you विषय आएगा जो हमेशा आपके करियर में आपके साथ चलती है. ठीक. तो उसी एंगल से जो freshers हैं, juniors जो इन्होंने चाहते हैं, they can pick it first HR as a field and then green HR as an awareness standpoint. अच्छा, इसी तरह से जो अभी अगर professionals हमारी audience में अगर सुने हैं तो उनके केस में मैं ऐड करना चाहूँगा कि अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशंस स्टैंडर्डाइजेशंस की तरफ जाती हैं, फॉर एग्जांपल आप जाना चाहते हैं ISO 27001 की तरफ, आप जाना चाहते हैं जो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम की तरफ 2001 की तरफ आप जाना चाहते हैं. अगर क्वालिटी स्टैंडर्ड ओसास की तरह और ऑक्यूपेशन हेल्थ एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड, तो ये एरियाज आपको बार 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 तीन फैक्टर्स की तरफ लेके आएंगे. एक फर्स्ट इज टोटल क्वालिटी, सेकेंड इज सिक्योरिटी एंड थर्ड इज एनवायरमेंटल हेल्थ एंड सेफ्टी स्टाफ. ये तीन डोमेन है जिनके कोई भी दुनिया का स्टैंडर्ड को. ठीक है, सेम फॉर द सेम ऑफ माई इवन एज वेल अगर बीइंग आईटी देन आई मीन आईटी सो इन आईटी सेम माई डू डू गो विद द सेम. तो आप लोग इन सब में जो जो फैक्टर ये जो कोर पढ़ेंगे ना, जो जो को इम्प्लीमेंट करेंगे, दैट इज अगेन इज द फैक्टर ऑफ ग्रीन, गो ग्रीन. राइट. तो आने वाला वक्त जैसे एनर्जी सेक्टर में लाइक हम लोग देखते हैं ऑटोमोबाइल में इलेक्ट्रिक व्हीकल इज द अपकमिंग थिंग, जैसे हम देखते हैं प्रिंटिंग में 3D printing इज द अपकमिंग थिंग. इसी तरह से आप अगर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में देखें तो सोशल आपकी हमारी जो सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, उसका इसमें भी ग्रीन इज द नेक्स्ट बिग थिंग. तो गो ग्रीन इज द कैंपेन विच वी हैव टू लर्न, विच वी शुड बी अवेयर एंड वी शुड प्रैक्टिस एज पार्ट ऑफ आवर ऑर्गेनाइजेशन. ठीक हो गया. अच्छा, हर एक क्यूरी है जी प्लीज. यूजुअली कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं या कुछ इस तरह के हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली अपनी कुछ ना कुछ एक्सपीरियंसेस को स्टार्ट करना है, जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं किया हो, तो वो मुझसे ये पूछ रहे हैं कि अगर हम एचआर की फील्ड को ऑप्ट करते हैं तो उसमें हमने अगर ट्रेनिंग्स लेनी हो, यूजुअली ऐसा होता है कि आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी होती है या आपने कुछ ऐसा पढ़ा होता है लेकिन आपकी फील्ड स्विच होती है, लेकिन जिसका अगर एजेंडा ही ऐसा है कि वो एचआर को करना चाहते हैं, तो वो कह रहे हैं कोई ऐसी ट्रेनिंग्स और डिप्लोमाज होते हैं जिसके थ्रू हमें ये आइडियोलॉजी के नहीं ग्रीन एचआरएम का भी एक प्रॉपर सेशन है, कोई ट्रेनिंग कोर्स चल रहा हो, या उसको हम किस तरह से अपने अंदर उसको अब्जॉर्व कर सकते हैं, उसके बारे में कुछ लर्न कर सकते हैं? नहीं, इसमें मैं बड़ा सिंपली एक्सप्लेन करना चाहूँगा. फर्स्ट थिंग इज ग्रीन एचआरएम ऑब्वियसली टू पार्ट है, वन इज ग्रीन एंड द एचआरएम, एंड एचआरएम इज ऑब्वियसली समथिंग इज अ बिगर थिंग एंड देन यू गोना बी लर्न द ग्रीन पार्ट. ठीक है, तो मैं पहले कहूँगा कि अगर फर्स्ट थिंग इज आप किसी भी फील्ड से, आप किसी भी और फील्ड में जा सकते हैं. आई हैव एन एग्जांपल, आई हैव कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट बाय माय डिग्री बट सिंस लास्ट स्पेसिफिकली 11 इयर्स आई एम डूइंग द एचआर साइड. बिफोर दैट आई वाज प्रोग्रामर एंड देन आई वाज इन द एनालिसिस डोमेन. राइट.
यू कैन स्विच योर फील्ड राइट डिपेंडिंग, बिकॉज दो तरह स्किल है, एक स्किल है आपकी अडेप्टिव स्किल जो आपने बाय बुक आपने अडेप्ट जो आपने सीखी है, दूसरी स्किल है योर गॉड गिफ्टेड स्किल, योर इनेट एबिलिटी टू डू समथिंग, तो जो योर योर हिडन टैलेंट ऑन अनदर साइड इज वन, ठीक है, जो आपने अलग गिफ्टेड स्किल एज पार्ट ऑफ योर फीचर सेट है, ठीक है. तो आई my adaptive skill was computer science side, but I opt for what was God gifted to me, be people's person, be an HR assigned guy. So मैंने उसको pick किया and मसला excel in that. So for the beginners जो किसी भी domain से, I want to be an HR, I would say connect with next skill. Like वो आप HR के basic course की form में हो सकते हैं, वो आप general management की किसी course की form में हो सकते हैं. From there, that's the first step to get in. Then they have hundred of courses, I guess. Yes, they have multiple courses. So you can then take a define a particular line, career counseling be next in line. Obviously career counseling be here, because they groom yourself into something which you are actually always looking for. That's the profession. Yeah, that's the profession. What professional word actually mean? Look, even I just to be set up works for like a couple of months I joined OZ and Launch Group. So being part of these two groups, we prefer to hire such people specifically जो है जैसे नेक्स्ट कैरियर ऑर्गेनाइजेशन नेक्स्ट कैरियर से वो गेट थ्रू वी आर डूइंग काइंड ऑफ हायरिंग दे गेट ट्रेन देन दे आर ट्रेनिंग ऑन वेरी स्पेसिफिक इंडस्ट्री फोकस्ड कंटेंट राइट. और हमें क्या चाहिए होता है, वी डोंट नीड अ पेपर ऑफ लाइक अ डिग्री एज एन जस्ट अ पीस ऑफ पेपर, वी नीड यू पीपल टू इम्प्लीमेंट दोस थिंग्स राइट. सो दैट्स व्हाट वी नीड. So that's the reality, and then once you be linked with NextKill type of organizations, you already been stepping into the professional world. Haan, usme agar aap aage explore karte ho, apne aap ko bhi feel karo, usme aap next step should be HR. Aap HR mein if you excel well, then the next skill side should be your health and safety areas, sanitization areas. Jaise aap sanitization ke saath aoge, to then gain is there, because you gonna learn it out कि आप standardize कैसे करना है, आपने efficiency कैसे लेके आनी है, आपने standardize कैसे करना है, आपने security को make sure कैसे करना है to large extent. So that's how you can craft your career if you want to be in the nature. I guess sometimes there are times आप confused होते हैं कि आपने कौन सी line लेनी है, कि आपने ये करने हैं वो करने हैं. मेरे ख्याल से next skill जो एक ऐसा platform है which helps you आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है एक्सपीरियंस करने के लिए. यू कैन इवन स्टार्ट फ्रॉम अ डायरेक्ट गुड पेड जॉब और इट कुड बी यू नो अ फ्यू मंथ्स इंटर्नशिप एज वेल. लेकिन इन द एंड व्हाट यू गेन इज ऑल अबाउट एक्सपीरियंस एक्सपोजर learning skills aapki develop hote hain, polish your skills and everything. So I want to know Harun, IT industry mein software houses mein green HRM ki term jo aajkal bahut trending mein hai, usually sabko pehle idea tha ki nahi this is HR executive, she's a HR person or whatever we used to call. Ab green HRM ki jo term hai wo bahut zyada wide exactly. To uske bare mein mujhe ye bataye कि ये ग्रीन HRM का जो आजकल चल रहा ट्रेंड, इसको हम किस तरह से आगे प्रमोट कर सकते हैं. यूजुअली ट्विटर में मैंने बहुत सी ट्वीट्स देखी हैं कि ग्रीन HRM के पीछे पीपल आर एक्चुअली फॉलोइंग कि नहीं, व्हाट इज इट ऑल अबाउट, पीपल आर क्यूरियस अबाउट. सो यू जस्ट आस्क्ड इनिशियली पार्ट ऑफ क्वेश्चन वाज द आईटी हाउस में हाउ इट एक्चुअली टर्नड आउट. तो उसमें मैं ये बताना चाहूँगा, वी आर हाईटेक ऑर्गेनाइजेशन जो आई टी के लोग हैं, बिकॉज अगेन आवर ऑडियंस इज यूथ, तो मैं स्पेसिफिकली इसको बड़ा सिंप्लीफाई करके आंसर करना चाहूँगा. देखिए अगर तो इफ यू ऑलरेडी बीन टू एन सॉफ्टवेयर हाउस एंड इफ टू बी एनी आई टी सेटअप, या अगर आपके घर में सिंपली इफ यू हैव इंटरनेट एंड लैपटॉप, सो यू आर हैविंग एन आई टी सेटअप बीइंग पार्ट ऑफ योर होम, ठीक है, उसमें तो आप कुछ चीज़ें जो टेक केयर करने वाली हैं. फॉर एग्जाम्पल जब मैं टिपिकली ग्रीन के कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करूँ, तो उसमें सबसे पहले चीज चेक करने वाली ये है कि हेल्थ एंड सेफ्टी हैज़र्ड्स, राइट, डोंट थिंक ऑफ इट बिकॉज यू हैव इलेक्ट्रिकल स्टफ विद यू एंड देन डोंट थिंक ऑफ इट यू हैव वेट हैंड्स एंड देन यू गोना प्ले विद इट स्विच एंड दिस एंड दैट. तो हेल्थ एंड सेफ्टी हैज़र्ड्स इज वन पार्ट. देन यू हैव टू टेक केयर यू आर नॉट गोना डू द वेस्ट ऑफ वाटर और यू आर नॉट गोना डू द वेस्ट ऑफ एनी अदर थिंग्स यू हैव ईटेबल्स विद यू, ठीक है, अगेन इस वेस्ट मैनेजमेंट का स्टैंड पॉइंट से आपको टेक केयर करना है.
देन फिर एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला फैक्टर आ जाता है कि आपने आपके बहन भाइयों में से कोई कहते हैं अच्छा मुझे भी सिखाओ क्या कर रहे हो, ये कैसे यूज़ करते हैं, गेम्स कैसे खेलते हैं। सो इस टाइप ऑफ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्ट कि आपने उनको भी साथ लेके चलना है, ट्रांसफर ऑफ नॉलेज, शेयरिंग ऑफ नॉलेज, राइट। ये इट ऑल्सो इज वन ऑफ द पार्ट ऑफ दिस होल इको सिस्टम। आपने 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 इको फ्रेंडली होकर किस तरह से चीज़ों को लेके चलना है, ठीक है। फिर पेपर लेस एनवायरमेंट का मैंने कहा कि डोंट देयर इज अ रीजन कि आप लाइक इफ यू हैव 80 पेजेस डॉक्यूमेंट, दो सफे आपने पढ़े हैं और आप 80 पेजेस के डॉक्यूमेंट प्रिंट निकाल लें एंड देन यू आर नॉट मोर टू द बेस, ठीक है। वो साइड आपने नहीं करना है। इलेक्ट्रिकल इज अगेन आपने मतलब यू हैव अ कॉल फॉर फ्रेंड एंड देन यू आर ऑन अ कॉल और यू आर डन विद योर ऑफिस टाइम, आपका लैपटॉप सारी लास्ट चार्जिंग पे लगा हुआ, इट्स अ वेस्ट ऑफ एनर्जी एज वेल, ठीक है। तो आपने उससे एक भी टेक केयर करें। तो इस बेसिस को ये भी एक सिस्टम की मैंने बात की, अगर आप घर में एक अपना टिपिकली एक लैपटॉप मेंटेन करें, अगर आप इसी को स्केल करते हैं, आपको ये 100 लैपटॉप मशीन मेंटेन करनी है, आपको एनर्जी बैकएंड पे जहाँ पर सर्विस चाहिए हो रही है, जहाँ डेटा सेव हो रहा है, आपको उधर एसी कितने चाहिए, टेम्परेचर मेंटेनेंस कितनी चाहिए, क्लीननेस कितनी आपको चाहिए, आपको डस्ट फ्री एनवायरमेंट कितना चाहिए, आपको फिर ऑब्वियसली किसी किस्म की शॉर्ट सर्किट होती है, किसी किस्म के हेल्थ हैजर्ड भी होते हैं अगर, तो आपको उसके सारे मेजर्स रिप्लेस करने हैं। तो दीज थिंग्स एक्चुअली आर द कंपोनेंट्स, देयर आर ऑल द कंपोनेंट्स ऑफ टेकिंग केयर बीइंग ग्रीन, राइट। तो ये वो सारा कुछ है जो गाड़ी के गाड़ी हाउस में होता है टिपिकली, ठीक है। और ये वो सारे मेजर्स वेरियस मैंने बताया कि जो मेजर्स आपको टेक केयर करना पड़ती है, तो effectively like add more efficiency, be more robust in your work, to be more eventually to be more productive, right? जितना ज़्यादा आप employ इसमें अच्छा इस सब करने से होता क्या है, the two key parts, one is employ the greater satisfaction about the job, ठीक है। जब आपको पता है कि जब एक दफ़ा सफाई होती है, अब 10 दफ़ा सफाई की जाती है, मेरे ऑफिस को, मेरे environment को टेक केयर किया जाता है, there are issues place जो इन इनडोर एयर को क्लीन कर रहे हैं लाइक फ्रॉम इको गो ग्रीन स्टैंडपॉइंट, तो अब ये यू आर मोर सेटिस्फेक्शन टू एम्प्लॉयज, ठीक है। सेकेंड पार्ट इट इवेंचुअली एड टू द मोर प्रोडक्टिविटी, जितना आपको एम्प्लॉय सेटिस्फाई है उतना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी फोकस काम पे होगा उतना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी है। तो दैट्स हाउ इट ऑल एडेड अप एज इट सम अप टू एड थिंग्स इन इन एन सेपरेट हाउस। सो एक और क्वेश्चन है ऑडियंस की तरफ से है कि अगर एचआर में हम फॉर एग्जांपल देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम अ स्टूडेंट कि अगर मैं एचआर को ऑप्ट करता हूँ तो उसमें मुझे क्या पब्लिक रिलेशनिंग भी करनी पड़ती है या खाली वो एचआर से ही कन्फाइंड है डिपार्टमेंट, क्योंकि वो कहता है कि मुझे फर्स्ट टाइम आइडिया हो रहा है कि इट्स ऑल रिलेटेड टू पीआर स्टफ एज वेल, क्या उसमें कोई इस तरह की भी पीआर की भी हमारे लिंक्स होते हैं और ये अच्छा। अब मैं आपको इसमें बड़ा सिंपल सी बात इसको सिंप्लीफाई करता हूँ इस तरह से कि ह्यूमन रिसोर्स के जो मल्टीपल फंक्शंस में रिक्रूटिंग हायरिंग पीपल इज वन ऑफ द की फंक्शन। हायरिंग पीपल में सबसे पहला स्टेप है कि करेक्ट विद पीपल, राइट। ऑब्वियसली इफ यू आर करेक्टेड यू कैन हायर बिकॉज यू डोंट नो टू होम यू हैव टू हायर, ठीक है ना। तो लोगों को जानना कि किन को हायर करना है, स्किल सेट क्या है, वो कहाँ से पता चलेगा, आप प्राइमरीली आपके इंस्टीट्यूशन, बिकॉज इंस्टीट्यूशन इज द फर्स्ट प्लेस जहाँ जो कि आपके पास टैलेंट क्रिएट करते हैं ना, लॉ टैलेंट क्रिएट करें, आप उन्हें हायर करते हैं डिफरेंट फील्ड में। हाँ, अब ये है कि देखिए पी आर कहाँ पे एक्टिव, पी आर इज अ स्किल फर्स्ट ऑफ ऑल, वो स्किल बड़ी कंपनीज में स्पेसिफिकली एज एन एरिया भी यूज होती है एज डोमेन और एज अ पार्ट ऑफ एच आर। आप यू कैन नॉट बी अ गुड एच आर इफ यू डोंट हैव अ गुड पी आर स्किल फर्स्ट ऑफ ऑल। क्यों? आपको स्टूडेंट्स के साथ यूनिवर्सिटीज के साथ सबसे पहले तो अपनी पी आर बिल्ड करनी है, अच्छे लिंक्स बना रहे हैं, जब अच्छे लोग ग्रेजुएट होते हैं तो पहले टॉप्स के टॉप टेन आपको भेजे, ठीक है। अच्छी आप फैकल्टी के साथ अच्छे लिंक बना रहे हैं ताकि अगर उन्होंने फंडिंग पॉलिसी करवानी है बच्चों को तो वो सबसे पहले आपकी कंपनी को प्रेफर करें, अच्छे यार इसी एरिए के लिए गो टू दिस कंपनी पर्टिकुलर, राइट। अच्छा, आपको फिर डिफरेंट टाइप के इवेंट्स आते हैं मार्केट में, उन इवेंट्स में अपने आप को मार्केट करना होता है एज अ ब्रांड, एज अ टेक स्टैक, जिस टेक्नोलॉजी स्टैक में हम काम कर रहे हैं, किस तरह के एरियाज में आप काम कर रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्फिडेंस होना जरूरी है। एग्जैक्टली, हां हां, बेसिक स्किल ये फिर अच्छा ये मैं सोच टू कट यू, ये जो सेकंड वाला पार्ट है वो आता है कि ये करने के लिए आपको चाहिए क्या, बेसिक्स क्या चाहिए। उसमें बेसिक में दो तीन चार चीजें, सबसे पहले कॉन्फिडेंस, सेकेंड यू शुड बी गुड लिसनर, third you should be a good speaker, fourth you should be good in convincing skill, like convincing somebody on a particular problem or area, right? So mera khayal hai das make a good pr skill oriented guy even if you are in hr, bilkul aapki convincing power honi chahiye,
कॉन्फिडेंट होने चाहिए, आप करेजियस हो, ऑब्वियसली पैशनेट हो, अपने फील्ड को लेके आप अगर आपके माइंड अगर स्टेबल है कि आपने यही करना है और आप इसको आगे लेके फर्दर इस को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं और उसमें आप वर्सटाइल है, तो आई गेस एचआर इज अ रियली गुड पोजीशन, यू गाइस कैन गो फॉर इट, यू गाइस मस्ट गो फॉर इट. और हमारे से आप पूछ सकते हैं, यू गाइस कैन एवरी टाइम एनी टाइम आस्क कोई भी अगर कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है, बिकॉज वी हैव हारून अख्तर ऑन बोर्ड विद अस, सो ही इज द हेड ऑफ एचआर पर्सन एंड एचआर डिपार्टमेंट. तो he is an expert, obviously he's been in this industry for last 13 years. Mere khayal se Harun se better jo, yeah, if you have any query to ask me, you can just drop and message to me through LinkedIn or through my Facebook as well. It's already shared in social media, through social media campaigns already been shared, and you, or you can just like post it right in the comments right down to this और सबसे टॉप नॉच बात ये है कि नेक्स्ट स्किल जो है वो एक प्रोग्राम सेशंस करवाता है जो कि लाइव भी होते हैं, ऑनलाइन भी होते हैं और ऑफलाइन भी होते हैं. यू कैन कम टू द कैंपस एंड यू कैन हैव योर ट्रेनिंग क्लासेस, व्हिच इज इवन हैपनिंग नाउ देयर एज वेल, बीइंग स्टेइंग सेफ कोविड फ्री एज वेल, ऑब्वियसली वी आर मेंटेनिंग द एसओपी आल्सो. सो यस, नेक्स्ट स्किल के जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं वो बहुत ही मजे के हैं, मल्टाई किस्म के हैं, आई वुड रादर से मल्टाई टास्किंग है, मल्टाई कोर्सेज हैं, बड़े डेफिनेट किस्म के कोर्सेज हैं, प्रॉपर आपको एजेंडा दिया जाता है. दीज आर 1 month to 2 month कोर्सेज, इट ऑल डिपेंड्स अपॉन यू गाइज कि आप उसमें से कौन से यूज करना चाहते हैं, चूज करना चाहते हैं और आप उसको कर सकते हैं. और फर्दर नेक्स्ट स्किल आपको अपॉर्चुनिटीज भी देता है टू गेट अ पेड जॉब ऑफ कोर्स. सो दिस इज रियली इम्प्रेसिव. Next skill is doing really great, and I would like to end wrap up this session now. And thanks to you, Harun, for taking out your precious time. Thanks to you to invite me, and I will always be, it will always be a pleasure to be part of this initiative and the forum. Thank you guys for watching us live. If you have any queries, you guys can drop your answers and questions and everything, whatever you guys want to ask. We are always one message away. So stay tuned. We'll come again with some other new topic. Very interesting topic again, and with a new chief guest, a new guest speaker. So stay tuned. See you guys again. Goodbye. Take care, everyone.